ये लीजिए। रुकिए। देखते मजा आने वाला है। रही जैसन शकल है, छोटा वाला नहीं लेंगे, बिरयानी वाला चावल दीजिए, कोटा वाला नहीं लेंगे। कोटा वाला ही चावल मिलेगा, लेना है तो लीजिए, नहीं तो जाइए। देखिए आए हैं बड़ी दूर से, मना नहीं कीजिए, बिरयानी वाला चावल नहीं है तो 5 किलो चना दीजिए। अरे बड़ा रईस किस्म के भिखारी है, ये ले 10 रुपया, निकल यहाँ से। वैसे भिखारियों में मेरा सबसे ऊंचा नाम है, रजनीगंधा नहीं आएगा, 25 रुपये दाम है। अच्छा अभी दे तो रात हम अच्छा, तो नया